हेलो दोस्तों, मैं सचिन एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो क्या कहते ना संघर्ष ना तकलीफ़, फिर खाक मज़ा है जीने में, बड़े बड़े तूफ़ान समझाते जब आग लगी हो सीने में। तो वो टाइपिंग जो कर रहे हो आप लोग किस पर कर रहे हो, कमेंट करके ज़रूर बताएं। हाँ, और जो इंडिया टाइपिंग है, ये इंडिया टाइपिंग का इंग्लिश का पैरा नंबर 36 है। इस पर टाइपिंग करके आप लोग ज़रूर बताएं। ये सबसे कठिन लग रहा है, ये पैरा नंबर 36 इंग्लिश वाला है। इस पे आपकी कितनी स्पीड आ रही है, आप लोग करें इसको और इसका रिप्लाई दें। ये वो मत दें सिर्फ वर्ड, ये देखें आपके कितने वर्ड हो रहे हैं। स्पीड तो आ जाएगी इसमें नेट वर्ड वाली, लेकिन ये देखना कितने वर्ड टाइप कर दिए तुमने 15 मिनट में। ठीक है, और घबराए नहीं, टाइपिंग करते रहें। ठीक है, धन्यवाद।